Okay, so we are live now. Greetings, everyone. Welcoming our audience in the 7th episode of Power Talk. Thanks for joining us. Warm greetings, Kirti ma'am. Thank you, you too, as well, for making me the part of your journey as a guest. I'm feeling really privileged, ma'am. Thank you, Pooja. Thank you so much. You had so many questions in your mind. You had been following Power Talks consistently from last so many episodes. And you had so many questions in mind that showed me you were really willing, you know, to know something more about it. So yes, I thought, okay, let it be you this time, you know, on our Power Talk show. So thank you so much for joining. Thank you, ma'am. Thank you. Kirti ma'am, as I was really having a lot many questions, generally you talk about lot many Power Talks. So we have gone through COVID situations as well, which has proven to throughout the world so many things. And one reality that every human being might have realized that how life can be on the verge. And of course, this sudden change is the power of that supreme. Like for some people, the God is, you know, loaded with fear-laden memories, or for some, it's just a chanting. Kirti ma'am, just really wanted to know from you that as you have been talking about soul powers in your talks, what do you say? What is in fact soul consciousness and supreme soul? Pooja, there are, you know, a different kind of consciousness. Fine. Let me first of all begin from there. Very first of all, the very common consciousness which we all have is body consciousness. Now, what do you mean by body consciousness? Is when we are taking too much care of our body, when we exercise so that, you know, body should look beautiful, rather than exercising, that body should be healthy, right? And when we take care of the body so that we should look beautiful, others should get attracted, rather than that, you know, we should give a place to our beautiful soul. So when we are so much connected with our, you know, body relationships and bodily things, that is known as body consciousness. Now, along with body consciousness, there is another kind of consciousness, which is known as intellectual consciousness. When we are, you know, depending upon intelligence so much, all the major scientists have been intellectual consciousness. Wo duniya se thoda sa alag ho jate hain, na to wo apni body consciousness mein rehte hain, na wo duniyadari mein rehte hain, lekin wo apni intelligence mein rehte hain. That is known as intellectual consciousness. Ab aur tarah ke log bhi hote hain jo ki bahut religious hote hain. Right? Subconsciousness. Oh, kehte hain subconsciousness. When they are too much into religion, or just devi devta ko, bhagwan ko, jitko bhagwan maante hain, jab bhi unki puja karte hain, to wo apne aap ko bhul ke, duniyadari ko bhul ke, you know, us devi devta ko poochte hain. Theek hai? Agar wo apne body consciousness mein nahi hai, to at least wo us body consciousness mein hai jinko wo devta mante hain. Theek hai na? Uska rang, uska roop, uski kathayein, usme hi ulaj jate hain. Theek hai? This is a kind of subconsciousness, right? Above this all is soul consciousness. When we are not getting involved in anything. Hum kisi duniyadari mein ulajh nahi rahe hain. Hum rishtedaron mein ulajh nahi rahe hain. Hum apne contacts mein ulajh nahi rahe hain. Lekin hum apni body mein bhi nahi ulajh rahe hain. Hamari body ki ailments, hamari body ki illness, mental, psychologically, whatever. We are not getting entrapped in all those traps, but we are taking the power of our soul inside. Theek hai? Apne aap ko ek atma samajhna. His soul consciousness. उसमें फिर हमें कोई बुरा नहीं लगता, कोई हमारी बेइज्जती करता है, कोई हमें प्यार करता है कि नहीं करता, ठीक है? क्योंकि हमें पता है कि हमारी सोल हमारे साथ है, ठीक है? और वो सोल पावर्स हमारे पास हैं. तो इस करके सोल कॉन्शियसनेस पीपल दे आर यूजफुल फॉर द सोसाइटी बिकॉज दे कीप ऑन स्प्रेडिंग पीस एंड लव. क्योंकि सोल की ये एबिलिटीज हैं, सोल के कुछ यू नो क्वालिटीज हैं. लव, पीस, प्योरिटी एक सोल की क्वालिटी है, राइट? तो वो जितने भी लोग वो सोल कॉन्शियसनेस में रहते हैं, अपने आप को आत्मा समझ के ही चलते रहते हैं, दूसरों को भी आत्मा समझते हैं, और इस करके वो किसी लड़ाई झगड़े में नहीं पड़ते, किसी से नफरत नहीं करते, वो प्यार करते हैं सबसे, सबको एक समान देखते हैं, चाहे कोई रिच है, चाहे कोई पुअर है, चाहे वो कोई अपना बेटा है, चाहे किसी और का बेटा है, ठीक है ना? वो सबको एक तरीके से देखते हैं, आत्मा
के रूप में देखते हैं उसको कहते हैं सोल कॉन्शियसनेस. सो अबव ऑल द कॉन्शियसनेस इट इज सोल कॉन्शियसनेस, क्योंकि सोल कॉन्शियसनेस ही एक सुप्रीम अपने अंदर एक सुप्रीम पावर लेके आती है ताकि वो टैकल कर सके और दुनिया में अच्छे तरीके से रह सके. कीर्ति मैम, as you have talked about कि हमारी लाइफ में बहुत सारी स्ट्रगल्स भी होती हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जिनके माइंड में कितनी क्वेरीज होती हैं एंड दे डोंट फाइंड राइट पीपल अराउंड देम समटाइम्स हु कैन आंसर. ऑफ कोर्स वी हैव द पीपल लाइक यू कैन यू नो मेंटर एंड यू नो कैन बी द गुड मैसेंजर्स ऑफ दैट गॉड. बट ऑफ कोर्स यस, एवरी टाइम 24/7 वी कैन नॉट हैव कीर्ति मैम अराउंड यू. So I really want to know that how we can connect to that supreme soul if we are to talk to him, how and when and where, how we can talk. Okay, when we talk about connection, ठीक है ना, हम हमारा आपस में देखो connection कैसे है. We communicate to each other, ठीक है, एक medium है, fine. Sound एक medium के through travel कर रही है. These are scientific things, ठीक है. तो सपोज करो पूजा और कीर्ति को आपस में बात करनी है, आपस में एक दूसरे के सामने फिजिकली खड़े हैं, तो हम उस मीडियम में साउंड को यूज करते हैं, ठीक है, और आपस में बात कर लेते हैं, कनेक्शन हो जाता है. फिर हम थोड़ा सा, कई बार क्या होता है, आपको सिर्फ पता है कि कीर्ति नाम की कोई चीज है, ठीक है, फिर आप थोड़ी सी उससे बात करते हो, उससे कुछ उसको कुछ जानना शुरू कर देते हो. ऐसी यू नो लेट अस सपोज यू नो आवर रिलेटिव्स आर देयर सिटिंग इन कनाडा, रिलेटिव्स आर सिटिंग इन अमेरिका, हाउ डू वी टॉक टू देम थ्रू टेलीफोन्स, थ्रू सेल फोन्स, ठीक है, थ्रू सम एनर्जी. इट इज काइंड ऑफ एनर्जीज, ठीक है, ये कुछ मटेरियलिस्टिक एनर्जीज हैं जो कि यूज होती हैं, हमारे ऐसा मीडियम बनती हैं और हम आपस में बात कर पाते हैं. कुछ सैटेलाइट में ऊपर चले जाते हैं, ठीक है, वो ग्राउंड पे कोई ना कोई कंट्रोल मशीनरी के थ्रू, ठीक है ना कोई मैकेनिज्म के थ्रू आपस में बात कर पाते हैं. टीवी पे हम एक दूसरे को देखते हैं, हम बात करते हैं. इट इज ऑल दीज आर ऑल काइंड ऑफ एनर्जीज, ठीक है. तो वो एक एनर्जी यूज होती है टू यू नो कनेक्ट टू ईच अदर, ठीक है. अब वो एनर्जी भगवान से कनेक्ट कैसे करनी है, वो कौन सी एनर्जी यूज होगी जो भगवान से कनेक्ट करेगी, वो है थॉट एनर्जी. और थॉट एनर्जी, साउंड, लाइट, मैग्नेटिज्म, इलेक्ट्रिसिटी, इन सब से कहीं गुना ज्यादा है. और कितनी गुना ज्यादा, वो इंटेंस है. इट इज द मोस्ट इंटेंस काइंड ऑफ एनर्जी. ये हम सब जानते हैं, ठीक है, कि हमारे लिए आसपास मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है, लेकिन हमारे आसपास मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड भी हम एंजॉय नहीं कर पाते जब तक हमारा दिल दिमाग सेट नहीं है, ठीक है, फाइन. आपके आसपास जितने मर्जी आपके घर 10 गाड़ियां खड़ी हों, लेकिन अगर आपका दिमाग ही ठीक नहीं है, ठीक है, आपका मन ही ठीक नहीं है, वो सारी एनर्जीज वेस्ट हो जाती हैं. जो भी जितनी भी मटेरियलिस्टिक चीजें हैं वो वेस्ट हो जाती हैं. सो थॉट एनर्जी इज द मोस्ट इंटेंस टाइप ऑफ एनर्जी एंड द फास्टेस्ट टाइप ऑफ एनर्जी, ठीक है. टेलीपैथी सुनते हैं हम कि टेलीपैथी कर एक जगह पे बैठ के दूसरे से कनेक्ट कर लेना, कनेक्शन डेवलप कर लेना, ठीक है ना. टेलीपैथी तो बहुत पुरानी हमारी एक यू नो एक सिस्टम है जिसको बहुत लोगों ने समझा भी है, बहुत लोगों ने यूज भी किया है, ठीक है ना. अब इस एनर्जी को हमने यूज करना है भगवान के साथ कनेक्ट करने के लिए. अब भगवान क्या है, ठीक है, और सोल क्या है, ठीक है. भगवान हम अलग अलग धर्मों के लोग अलग अलग चीजों को मानते हैं, ठीक है. भगवान तो बहुत ऊंचे हैं धर्मों से, बहुत ऊपर है, ठीक है ना. एंड भगवान का कोई एक मटेरियलिस्टिक फॉर्म नहीं है, राइट. ये हमारे सारे धर्म हमें सिखाते हैं, ठीक है, कि भगवान का कोई रंग रूप नहीं है, भगवान निराकार है, ठीक है ना. भगवान एक एनर्जी है, अगेन एक एनर्जी है, ठीक है. जैसे आत्मा को हम एक पॉइंट ऑफ लाइट देखते हैं, ठीक है, वैसे भगवान भी एक पॉइंट ऑफ लाइट है. फर्क इतना ही है, भगवान के पॉइंट ऑफ लाइट जो है उनमें बहुत पावर है, उनमें बहुत ज्ञान है, उनमें पूरी सृष्टि का चक्र छुपा हुआ है, पूरी सृष्टि का राज छुपा हुआ है. वो सुप्रीम सोल में, उसी को हम सुप्रीम सोल कहते हैं, ठीक है. सो देयरफॉर आई डिड नॉट यू नो नेम एनीथिंग, बट आई कॉल्ड इट अ सुप्रीम सोल, सो दैट हम सब धर्मों के लोग ये समझें कि वो सुप्रीम सोल है.
ठीक है ना, वो हर धर्म में है। गुरु नानक जी देव जी को देख लो, उन्होंने प्रकाश की बात करी है, ठीक है ना। हिंदू धर्म में देख लो, उन्होंने प्रकाश की बात करी है। किसी भी देवी देवता, किसी भी कुरान, किसी भी धर्म ग्रंथों को देख लो, जीसस क्राइस्ट हैज टॉक्ड अबाउट डिवाइन लाइट, ठीक है ना। हमारे सब धर्मों ने वो डिवाइन लाइट को डिस्क्राइब किया है। फर्क इतना ही है, हम क्योंकि रिलीजियस कॉन्शियसनेस में आ गए, सोल कॉन्शियसनेस में नहीं आए, ठीक है, तो इस करके हम उससे कनेक्ट नहीं कर पाए, ठीक है। इसी थॉट एनर्जी को मेडिटेशन कहते हैं, इसी थॉट एनर्जी को कंसंट्रेशन कहते हैं, ठीक है। इसी थॉट्स से हमने अपने उस भगवान के भी को के साथ कनेक्ट करना है, जो कि एक लाइट है, राइट, और हमारी सोल भी एक पॉइंट ऑफ लाइट है। दैट इज द कनेक्शन विद गॉड। दैट्स वेरी ब्यूटीफुल। सच में बहुत एक ख्याल है, शायद ये सारे थॉट्स हमें पता होते हैं, बट उनको रिज्यूमिनेट करना टाइम बाय टाइम बहुत जरूरी हो जाता है। दैट्स रियली फैक्ट। कि मैम, आई जनरली सी दिस थिंग कि वी प्रे फॉर अस, वी प्रे फॉर अदर्स एज वेल, बट समटाइम्स स्टिल वी फील लाइक कि एक पीसफुलनेस नहीं है ऑल अराउंड वर्ल्ड। इतनी प्रेयर्स इस अर्थ पे होती हैं ऑफ एवरी रिलीजन, स्टिल वो पीसफुलनेस नहीं आ पाती। दैट लव कैन नॉट बी डेवलप्ड बाय ह्यूमन बीइंग्स। सो एज एन इंडिविजुअल अगर हम सोचे तो व्हाट कैन वी डू टू स्प्रेड दैट पीस एंड लव, ताकि इस प्लैनेट में जो डिस्ट्रक्शंस चल रही हैं, हम रिसेंटली वी ऑल नो द डिस्ट्रक्टिव पार्ट ऑफ यू नो यूक्रेन, द होल वर्ल्ड इज एग्रीइंग कि नहीं यूक्रेन शुड बी सेव, यूक्रेन शुड बी गिव हैंड फॉर द हेल्प, राइट, बट नोबडी इज कमिंग अप। I cannot get into any political things, but just wanted to know from you on this divine platform, ki how as an individual we can do to spread some peace and love, so that hum is planet ko destruction se bacha sake. पहली बात पूजा, you know, एक सृष्टि का ड्रामा है। सृष्टि of course खत्म होने पे आई है, ठीक है, ये अब हम देख रहे हैं। थर्ड वर्ल्ड वॉर अब हो जाएगी तो मुझे नहीं लगता कि हम सब बच पाएंगे, ठीक है ना। अब हमें उठना पड़ेगा, अब हमें थोड़ा सा अपने आप को सोल कॉन्शियसनेस में लाना पड़ेगा, ठीक है। एज एन इंडिविजुअल ऑफ कोर्स हमें दुख होता है, हमें तकलीफ होती है जब हम डिस्ट्रक्शन देखते हैं। ऑल्दो ये एक सृष्टि का चक्र है जो कि एक बार खत्म होगा, नष्ट होगा तो नई दुनिया आएगी, लेकिन नई दुनिया भी कैसे आएगी? नई दुनिया हमारे थॉट प्रोसेस से ही आएगी ना, ठीक है। वो आज न्यूक्लियर वेपन्स लेके सारे देश घूम रहे हैं, ऑल्दो एज पर द प्रिडिक्शंस इंडिया विल बी सेव्ड, इंडिया विल बी सेव्ड, लेकिन इंडिया के लोग आपस में धर्मों के कारण ही लड़के मर जाएंगे, ठीक है ना। हम क्योंकि कितने हम इनटॉलरेंट लेवल पे बैठे हैं, वी आर नॉट टॉलरेटिंग ईच अदर्स रिलीजियंस दिस टाइम, ठीक है ना। वी आर नॉट टॉलरेटिंग ईच अदर्स, दैट्स एक्चुअली अ फैक्ट। हम सच में नहीं बियर कर पाते हैं, मतलब एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन तक बियर करना इज वेरी डिफिकल्ट, इट्स बिकमिंग वेरी डिफिकल्ट। इट्स बिकमिंग डिफिकल्ट। देखिए, हम लोग एक रिलीजन वाले लोग दूसरे रिलीजन को अपने दुश्मन की तरह देखते हैं, वो कौरव पांडव वाली लड़ाई शुरू हो जाती है, ठीक है। तो भारत ये प्रिडिक्ट किया गया है कि इंडिया अगर न्यूक्लियर वॉर से नहीं खराब होगा तो अपने ही अंदर यू नो गृह युद्ध से ही खराब हो जाएगा, क्योंकि हमारा टॉलरेंस लेवल बहुत कम हो गया है, ठीक है। तो एज एन इंडिविजुअल व्हाट यू कैन डू, ठीक है ना, हमें पीस एंड लव रेडिएट करना है, रेडिएट करना है अपनी एनर्जीज से, ठीक है। अपने आपका चलते फिरते रेडिएशन ऐसा होना चाहिए कि आप आसपास वाइब्रेट कर रहे हो लव एंड पीस। आप ये सोचो, आपके घर में सभी लोग, ठीक है, उस सुप्रीम सोल से कनेक्ट करके उससे पावर्स लेके अंदर अपने कामनेस लाते हैं, एक स्टिलनेस लेके आते हैं, साइलेंस लेके आते हैं, और फिर वो पावर को रेडिएट करते हैं, ठीक है, तो आपका घर कितना पीसफुल हो जाएगा। ऐसे ही हर इंसान, हर घर पीसफुल हो जाएगा, अपने आप पीस एंड लव आएगा, ठीक है। प्यूटिन को कितना समझा रहे हैं, नहीं समझ रहे ना, जेलेंसी को कितना समझा रहे, नहीं समझ रहे, नाटो के देशों के प्राइम मिनिस्टर्स प्रेसिडेंट्स को कितना कोई समझाई जा रहा है, किसी को कोई समझ में बात नहीं आ रही। आज की दुनिया ऐसी होगी जो कि बोल से, वर्ड्स से समझ नहीं रही है,
ठीक है, वो कैसे समझेगी? अपने मन की शक्ति से समझेगी, ठीक है, वो कैसे समझेगी? आपके थॉट्स की शक्ति से समझेगी, वो आपके रेडिएशन से समझेगी। जैसे कि हम फ्रिज खोलते हैं, ठीक है, फ्रिज के पास जाते हैं, राइट, हमें अपने आप वो ठंडक महसूस होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। अगर हमें बहुत गर्मी भी लग रही होती है, हम अपने आप ठंडक में आ जाते हैं। हमें बहुत गर्मी लग रही है, हम एसी के पास से भी गुजर जाते हैं, हमें ठंडक मिल जाती है, हमारे अंदर थोड़ा सा उस गर्मी को बर्दाश्त करने की ताकत आ जाती है। सेम गोज विद अस, ठीक है। एज एन इंडिविजुअल, हर इंसान अपने आप को सोल कॉन्शियसनेस में लाके दूसरों से प्यार करेगा, दूसरों से पीसफुली बात करेगा, पहले अपने अंदर कामनेस लेके आएगा, स्टिलनेस लेके आएगा, ठीक है, एक साइलेंस के पावर को यूज करेगा, ठीक है ना। देर इज नो डाउट दैट पीस एंड लव विल प्रिवेल, एंड अल्टीमेटली इन दिस वर्ल्ड, अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट सर्वे, ठीक है, आई टॉक अबाउट दीज सर्वेज इन सम नेक्स्ट टॉक्स, ठीक है ना, बिकॉज इट वॉज रियली वर्थ रीडिंग। अकॉर्डिंग टू लेटेस्ट सर्वेज, वर्ल्ड पॉपुलेशन हैज स्टार्टेड डिक्रीजिंग, ठीक है। एंड आप ये सोचो कि फिर जो इतनी सारी बातें हमारे यू नो नून में आती थी कि भी दुनिया खत्म हो जाएगी, सिर्फ अच्छे लोग रह जाएंगे, तो वही रहेगा ना, ठीक है। हमें हमें अपने आप को आधार बनाना है कि हम एक अच्छी दुनिया क्रिएट कर सकें और उस भगवान का साथी बन सके जो कि अच्छे लोग with nice thought process, with radiations of peace and love should only prevail on this earth. ये भगवान का you know major मकसद है, ठीक है ना, और यही हमारा मकसद हो जाएगा तो हम वो भगवान के प्यारे बन जाएंगे, ठीक है ना। मैम, जैसे आपने अभी अच्छाई की बात करी, बहुत सारे virtues होते हैं which every person wants to get into him or her. Every person wants that he or she needs to be appreciated. Every person has some shortcomings. Every person has some strengths. Mm-hmm. But if we are here talking about that supreme soul, अगर हम उस परमात्मा की बात करें तो उसमें बहुत बहुत गुण हैं और शायद हम उसे निर्गुणी भी कहते हैं because he is empowered with abundance of virtues. है ना, मतलब उसका कोई अपार नहीं है। अगर हमें उस परमात्मा से कोई ऐसे गुण लेने हो और अपने में इंकल्केट करने हो, तो विच वर्चुज यू वुड प्रेफर कि हर इंसान में ये गुण होने ही चाहिए ताकि वो एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बनके ही इस धरती से जाए। देर आर एट पावर्स ऑफ सोल्स एक्चुअली, ठीक है, देर आर सर्टेन क्वालिटीज ऑफ सोल, देर आर एट पावर्स ऑफ सोल, ऑल्दो दैट इज अ वेरी लेंथी डिस्कशन ऑन दोज पावर्स ऑफ सोल्स। हाँ, बट मैं एक शॉर्ट में अगर बात आपको समझाने की कोशिश करूँ, सपोज करो आप पेरेंट हो, ठीक है, अब एज अ पेरेंट आप चाहते हो कि भी मेरे बच्चे एम्पावर हों, मेरे बच्चे की जिंदगी अच्छे चले, है ना, मेरा बच्चा इतना काबिल बन जाए कि लाइफ में जो चाहे वो पाले, एज अ पेरेंट आप सोचते हो ना, ठीक है। अब एज अ पेरेंट आप क्या करते हो उसके लिए? उसके लिए अच्छी एजुकेशन का इंतजाम करते हो, ठीक है। अब लेट अस सपोज आपका बच्चा रोज ही आपको कहे कि भाई मेरा तो होमवर्क कर दो आप, ठीक है, फाइन, तो आप नहीं करोगे, ठीक है ना, आप नहीं करोगे, आप उसको एम्पावर करोगे कि वो अपना होमवर्क खुद कर पाए, आप उस लेवल का स्कूल चूज करोगे उसके लिए, उस लेवल की टीचर्स को चूज करोगे ताकि उसकी इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट हो और वो अपना होमवर्क खुद कर ले। अब वो बच्चा बड़ा होता जाता है, फिर वो आपसे मांगने लग जाए कि अब मेरे को पैसे दे दो, मेरे को घर बनाना है, मेरे को पैसे दे दो, मेरे को कार लेनी है, आप इरिटेट हो जाओगे, ठीक है ना, और आप उसका कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। आप अपने बच्चे का क्या कर पाते हो? आप अपने बच्चे को यू नो एक एम्पावर कर सकोगे। अब वो बच्चा कैसे एम्पावर हो सकेगा? अगर वो आपसे प्यार करेगा, वो तभी एम्पावर हो सकेगा ना, ठीक है। अगर उसको, अगर वो प्यार से आप में ट्रस्ट रखेगा, आप में फेथ रखेगा, ठीक है ना, तो आप उसको जो जो जैसे जैसे पावर्स देते जाओगे वैसे वैसे वो बच्चा यूज करता जाएगा, ठीक है। अब अगर उस बच्चे में कोई कमी भी रहेगी, लेट अस सपोज, ठीक है, कि उस बच्चे में एक कमी रहेगी जी, वो इमोशनल बहुत है, ठीक है, तो आप क्या करने की कोशिश करोगे? आप उसके लिए एक बेस बनने की कोशिश करोगे, बैक सपोर्ट बनने की कोशिश करोगे, बैक एंड सपोर्ट बनाओगे। यही हमारे भगवान जी हैं।
ठीक है, हमें जो कमियां रह गई राइट वो कब दूर होंगी, अगर हमारा उस भगवान के साथ कनेक्शन प्यार वाला कनेक्शन होगा, उस भगवान के साथ कनेक्शन लेने देने वाला कनेक्शन नहीं होगा। उस भगवान के साथ जब भी प्यार के साथ आप बैठोगे, आपकी कमियां अपने आप वॉश आउट हो जाती हैं, वो अपने आप। यू आर टॉकिंग अबाउट सेल्फलेस लव, राइट? ठीक है ना, यू कैन नॉट से टू गॉड कि भी मैं तो तेरी 10 बार पूजा करी, तूने तो मेरा कोई काम नहीं करा। वो नहीं करेगा। जनरल होता है मैम ऐसे लोग ऐसे करते हैं, मैं चढ़ावा चढ़ाऊंगी, कोई फल नहीं मिला तो मैं नहीं रखा, नहीं करना। ठीक है ना, हमारे घर में डेथ हो जाती है तो हम कहते हैं कि जी मैंने भगवान को मानना बंद कर देना, उसने मेरा क्या किया, क्या किया। ठीक है ना, भगवान ने कुछ नहीं किया, वो आपका कर्म है। अब आपका बच्चा नहीं पढ़ेगा, ठीक है, उसको अच्छी नहीं नौकरी मिलेगी, इसमें आपका कोई नुकसान, आपका कोई हाथ है उस चीज में? नहीं, राइट? वैसे हमने कोई कर्म करे, कोई अच्छे कर्म करे, कोई बुरे कर्म करे, उस अच्छे बुरे कर्म का हमें फल मिलना है, उसमें भगवान का तो कोई हाथ ही नहीं है। ठीक है, पर भगवान सिर्फ ये कर सकते हैं कि हम उनसे अगर प्यार करते हैं, सेल्फलेस लव के साथ कनेक्शन रखते हैं, ठीक है, तो वो भगवान एक सपोर्ट बन के हमारे साथ चलता है। हमारे अंदर की जो सोल एबिलिटीज हैं, एबिलिटी टू थिंक, एबिलिटी टू जज, ठीक है, हमारे संस्कार, हमारे आहिस्ता आहिस्ता संस्कार चेंज होते रहते हैं, आहिस्ता आहिस्ता हमारे ये वैल्यूज चेंज होते रहते हैं जो कि अच्छे के लिए होते हैं। भगवान ऐसे सपोर्ट बन के हमारे साथ खड़ा हो जाता है ताकि हम अपनी जिंदगी अच्छे से जी सके। बुरे अच्छे कर्म का भुगतान तो करना है, फर्क इतना ही है, भगवान एक सपोर्ट के साथ हमारे पास खड़ा रहता है। और जिसके साथ भगवान जी खड़े हैं, ठीक है ना, जिसके साथ भगवान जी खड़े हैं उसका कोई कुछ भी बाल मांगा नहीं हो सकता। सो दैट मींस कि एक क्वालिटी जो हर इंसान में होनी चाहिए वो है सेल्फलेस लव, जिसमें हम बिना किसी पर्सनल मोटिव के हम वो स्प्रेड कर सके। दैट्स वेरी ट्रू मैम, दैट्स वेरी ट्रू। It was really wonderful, wonderful talking to you. हालांकि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको मैं हाफ एन आवर में नहीं खत्म कर सकती, और शायद आप भी यू नो हाफ एन आवर में वो हम एक्सप्लेन भी नहीं कर पाएंगे, है ना। देर आर लॉट मेनी थिंग्स। आपकी बातें सुन के आई वॉज डेवलपिंग विद लॉट मेनी अदर क्वेश्चन, बट आई कुड सी द कंस्ट्रेंट ऑफ टाइम एज वेल। मैम जस्ट वन लास्ट स्पिरिचुअल मैसेज ऑफ द डे आई वुड रियली वॉन्ट टू टेक अवे फ्रॉम यू। I'll take a little bit longer time for the spiritual message. Sure. Before I actually give a spiritual message, आप एक फिर से एक छोटे से अपनी जिंदगी के वो हम लम्बे रिकॉल करें। जब एक छोटा सा बच्चा पैदा होता है, उसके लिए माँ के प्यार के सिवा कुछ नहीं होता, वो माँ को छोड़ के ही नहीं जाता, ठीक है, उसको लगता है मेरी माँ का प्यार ही सब कुछ है, राइट? फादर के पास भी वो बाद में जाता है, ठीक है, भाई बहनों के पास भी बाद में जाता है, क्योंकि उसको माँ का प्यार उसको बहुत रियलाइज हो जाता है। ही हैज अ रियलाइजेशन ऑफ दैट लव फॉर द मदर। स्लोली स्लोली वो ग्रो अप होता है तो उसका जो वो प्यार है, जो उसने सारा प्यार अपने माँ के साथ ही कनेक्ट कर लिया था, वो डिफरेंट फॉर्म्स में चलता जाता है, ठीक है। कभी वो फ्रेंड्स की फॉर्म में आ गया, फाइन, फिर वो प्योर ग्रुप के फॉर्म में आ गया, टीचर्स, रिलेटिव्स, सिबलिंग्स, ठीक है, ऐसा से बड़ा होता है, फिर उसकी गर्लफ्रेंड्स, बॉयफ्रेंड्स, ठीक है। वो इनफैक्ट ये तो नहीं है कि वो माँ को भूल जाता है, लेकिन वो माँ के साथ उतना लव कनेक्शन नहीं रख पाता, क्योंकि वो उलझ जाता है बाकी काइंड्स ऑफ लव में, ठीक है। दिस हैज हैपेंड विद अस, द सेम थिंग हैज हैपेंड विद अस, ठीक है। स्पिरिचुअल मैसेज ऑफ द डे इज रियलाइज दैट लव फॉर गॉड, वी हैव गॉन लॉस्ट इन सो मेनी डिफरेंट काइंड्स ऑफ लव, so many different kinds of materialistic love, so many different kinds of struggles, so many different kinds of love and peace, ठीक है ना। हमें लगता है कि कुछ चीजें विंडो शॉपिंग कर लेंगे, बहुत मजा आता है, राइट? We have चीज के लिए टाइम है, हर चीज के लिए। We realize that love, he is our supreme father and mother, ठीक है। हम अपने ही माँ बाप को भूल गए, हम कैसे जी सकते हैं अच्छे से अगर हम अपने ही माँ बाप को भूल जाएंगे। और वो सुप्रीम सोल इज अवर सुप्रीम फादर एंड मदर,
who has the power to make your life beautiful. We have forgotten that love for our Supreme Father and Mother. Please realize that love. Realize your own potential of the soul to connect to that Supreme Soul and live beautiful lives. Have love and peace around you and spread love and peace around you. So that was the spiritual message of the day. That was really beautiful, ma'am. That was really beautiful. जो मैं connect कर पा रही हूँ, it's not always as a human being. Generally मैं ऐसा assume करती रहती हूँ कि God is all around me. Like मैं कहीं जा रही हूँ, कहीं आ रही हूँ, कुछ कर रही हूँ, God is all around me. But I guess अगर हमें भी कोई person चाहिए होता हमारे पास दो घड़ी बैठने के लिए, तो I guess हमें भी वो time उस supreme God के लिए निकालना चाहिए. We have everything, every time to spend with everyone. But शायद हम वो 10 मिनट नहीं निकाल पाते जिसमें हम और सिर्फ वो हो. And my best of the takeaway in today's session is this only, that I am really gonna to take those 10 minutes maybe in the day. So that, you know, that connectivity become more stronger. Thank you so much, ma'am. It was really lovely to talk to you. Although there are many of the questions which were being answered and still many of have been arise, but I'll be surely following up your next Power Talk sessions, which is really going to be very helpful, not only for me, for our audience also. Thank you, Kirti ma'am. Thank you so much. And thanks to our audience for joining us. Jo har Sunday ko humare saath jud jate hain is Power Talk ko sunne ke liye. And we are really sure कि ये पावर टॉक हम सबकी लाइफ में एक रेजुग्नेशन के साथ साथ एक अवेकनिंग भी लेके आता है. थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच. आई एम रियली प्रिविलेज दैट यू हैड बीन लिसनिंग और मैं किसी की लाइफ में कंट्रीब्यूट कर पाती हूँ. ठीक है ना, तो मुझे लगता है कि जो मेरा मकसद है इस दुनिया में आने का, भगवान ने जो मुझे भेजा है इस धरती पे, तो वो मेरा मकसद पूरा हो जाता है. सो थैंक यू सो मच. बाय एवरीवन. बाय. सी यू नेक्स्ट संडे 12 o'clock. बाय बाय एवरीवन. थैंक यू.